Hi, I'm David Singh Rawat and you are watching DW All Bharat Vlog यूट्यूब चैनल। आज हम लोग बात करेंगे यार, ठंडी मौसम में विंटर के टाइम पे अक्सर होता ही है कि लोग खांसी से परेशान हो जाते हैं क्योंकि सर्दी लगी जाती है। उसके बाद कई बार लापरवाह हो जाता है, ठंडा पानी पी लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि सूखी खांसी हो जाती है और सूखी खांसी के लिए लोग कफ सिरप ले लेके परेशान हो जाते हैं। ठीक नहीं होता है, चाहे वो बच्चे हो या बूढ़े हो या जवान हो। तो उसके लिए आज मैं बताऊंगा एक मात्र जबरदस्त धांसू वाला कह सकते हो दवाई नुस्खा। और वो नुस्खा ये है कि आपको क्या करना है, एक हनी का यानी कि ये शहद का, अगर घर पे शहद हो तो शहद यूज़ कर लीजिए, अगर नहीं हो तो मार्केट से दुकान में जाकर एक शहद खरीद लें। उसके बाद शहद के साथों साथ एक ये सितोप्लादी चूर्ण आता है, ये रहा, इसको कहते हैं सितोप्लादी चूर्ण। ये दो कंपनी का आता है, एक तो डाबर का हो गया, ये देख रहे हैं आप डाबर, और दूसरा वैद्यनाथ का आता है। दोनों ही अच्छे हैं, दोनों ही टॉप ब्रांड है, तो दोनों को ले लीजिए आप। ये दोनों देख लीजिए। दोनों को लेने के बाद आपको करना क्या है ये मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद दोनों को क्या करना है, इन दोनों को मिला देना, और कैसे मिलाना है क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। अब मैं आपको पहले शहद लीजिए। शहद आपको 1 चम्मच लेना है। शहद 1 चम्मच शहद डाल लीजिए। मेरा एक ख़त्म भी हो गया है शहद। 1 चम्मच ये आपको शहद लेना है, ये रहा शहद लेना है 1 चम्मच। उसके बाद 2 चम्मच ये सितोप्लादी जो चूर्ण है इसको लेना है। मेरा लगभग ये ख़त्म ही हो चुका है, मैं जस्ट एक आपको एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा कैसे लेना है, आपको कैसे बनाना है। ये हो गया। उसके बाद इन दोनों को अच्छी तरह से मिला देना है। कोई आग में नहीं भूनना है, कुछ नहीं करना है आपको, कुछ पानी नहीं डालना है, कुछ भी नहीं करना है। इन दोनों को मिलाइए इस तरह से, ये अच्छी तरह से बढ़िया तरह से मिलाना है। बढ़िया सा लेप बना देना। ये रहा, लेप बनता जा रहा है, ये इस तरह से। ज़्यादा 1 मिनट लगेगा, 1 मिनट भी नहीं लगेगा लेप बनाने के लिए। ये लेप बन के तैयार हो गया। उसके बाद इस लेप को सुबह, दिन में, शाम को आपको, ये लेप बन के तैयार हो गया। ये लेप बनने के बाद करना क्या आपको, सुबह, दिन में, शाम को 1-1 चम्मच इस तरह से 1-1 चम्मच चाटना हो चाट लीजिए, नहीं तो खाना खा लीजिए। इस तरह से इसका टेस्ट एक तो इतना बढ़िया है, और ये गारंटी के साथ कह रहा हूँ, किसी को भी जुकाम लगाओ और खांसी हुई हो, सूखी खांसी, जिसको देसी मतलब हम लोग आम भाषा में कहते हैं कुत्ता खांसी हो गया ना, ठीक नहीं होने के बाद लोग क्या कहते हैं, यार कुत्ता खांसी हो गया। तो ऐसे खांसी के लिए भी कोई कफ सिरप कोई काम आए ना आए, ये हम आपको 100% काम आएगा। तो ये आपको मतलब ऐसा चीज़ है कि 100% आपका खांसी ठीक हो जाएगा। सो गाइस, आज का वीडियो, आज का मैसेज यही था कि अगर किसी को सूखी खांसी हो रही हो तो सितोप्लादी चूर्ण ले लीजिए, डाबर या वैद्यनाथ का, और ये शहद ले लीजिए। शहद तकरीबन हर घर पे होता है। इन दोनों को मिलाकर अगर आप इस तरह का पेस्ट बना देंगे तो एक, और इसको खाना किसको है, 1 साल से ऊपर के बच्चे, बूढ़े, जवान जितने भी होते हैं, कोई भी ले सकता है, और गारंटी के साथ ये आपको खांसी ठीक कर देगा। सो गाइज, आज का मैसेज यही है कि सूखी खांसी का जो इलाज है क्या है, सस्ता और टिकाऊ जबरदस्त वाला। आज के वीडियो में ये मैसेज अच्छा लगा तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। बाकी विल मीट यू ऑन नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू सो मच।